أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدر محترم معزز علماء کرام حاضرین مجلس مجھے جس عنوان کے تحت کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کرنی ہیں وہ ہے صحابہ کرام اور اتباع سنت آپ جانتے ہیں کہ دین کتاب اور سنت کے مجموعے کا نام ہے دین کے احکامات کو سمجھنا ہے ان پر عمل کرنا ہے تو جیسے کتاب اللہ کی ہم اتباع کرتے ہیں ویسے ہی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جہاں اپنی اطاعت کا حکم دیا وہیں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی اطاعت کا حکم دیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول کہ لوگو تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وہ کہتے ہیں اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے اللہ کی بات مانتا ہے لیکن اس کی زندگی میں نبی کی اطاعت پائی نہیں جاتی وہ نبی کی اطاعت نہیں کرتا تو اپنے دعوے میں جھوٹا ہے کاذب ہے اس لیے کہ اللہ کی اطاعت بغیر نبی کی اطاعت کے ممکن ہی نہیں ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزوں کو ایک ساتھ جوڑ دیا اطیع اللہ و اطیع الرسول کہ تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو تو اگر کوئی اللہ کی اطاعت کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ نبی کی اطاعت کرے نبی کی اطاعت کے بغیر رب کریم کی اطاعت کا تصور ہی نہیں ہو سکتا اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ صحابہ جب بھی کوئی حکم آتا جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز سے منع کرتے تو صحابہ نے کبھی یہ سوال نہیں کیا کہ یہ اللہ کا حکم ہے قرآن میں ہے یا آپ کی بات ہے کبھی صحابہ نے سوال نہیں کیا نبی علیہ السلام نے کبھی صحابہ کو کوئی حکم دیا ہو یا کسی چیز سے منع کیا ہو بغیر تفصیل میں گئے صحابہ رک جاتے تھے کسی چیز سے منع کیا تو رک جانا کسی چیز کو کرنے کا حکم دیا تو صحابہ انجام دے دیتے تھے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی انہوں کی حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا
اذا امرتكم بامر فاتوا منه ما استطعتم, جب میں تمہیں کسی کام کے کرنے کا حکم دیتا ہوں تو اللہ نے تمہیں جتنی استطاعت دی ہے اس کے مطابق وہ کام انجام دو, اور جب میں کسی چیز سے تم کو منع کروں روک دوں تو اس سے رک جاؤ, اس سے کنارہ کسی اختیار کر لو. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام اگر اپنی زندگی میں کسی بات کا حکم دیتے تو صحابہ اس بات کو بجا لاتے فوراً, اور ایسے بجا لاتے کہ کفار مکہ تک نبی علیہ السلام کی صحابہ کیسے اتباع کرتے تھے, کفار بھی شہادت دینے پر مجبور ہو گئے کہ ہم نے صحابہ سے بڑھ کر نبی کے متبع کسی اور کو نہیں پایا. سہیل ابن عمر صلح حدیبیہ کے موقع پر ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے, وہ آتے ہیں صلح کے امور کو مکمل کرنے کے لیے, صحابہ کا جائزہ لیتے ہیں. جو وصف جائزہ لینے کے بعد انہوں نے بیان کیا وہ وصف احادیث کی کتابوں میں آج بھی محفوظ ہے. سہیل ابن عمر وہ کہتے ہیں کفر کی حالت میں صحابہ کا جائزہ لینے کے بعد وہ کہتے ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام اگر بات کرنے لگے ہیں گفتگو کرنے لگے تو صحابہ ایسے خاموش ہو جاتے ہیں گویا کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہوں, اور کبھی نبی علیہ السلام کے چہرے کی طرف دیکھنے کی جرأت نہیں کرتے, دیکھتے نہیں. اور اگر نبی علیہ السلام وضو کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کے پانی کو حاصل کرنے کے لیے صحابہ آپس میں لڑ پڑتے ہیں, اور اللہ کے نبی علیہ السلام کسی بات کا حکم دیتے ہیں کسی بات کے کرنے کے لیے کہتے ہیں تو سب سے پہلے صحابہ اس کام کو کر گزرتے ہیں, اس کام کو بجا لاتے ہیں, سوال نہیں کرتے. بہت سارے مسلمان آج ہیں سنتوں کا بیان آتا ہے تو حکمتوں کے تعلق سے پوچھتے ہیں کہ اس میں حکمت کیا ہے, ہمیں حکمت معلوم ہو یا نہ معلوم ہو, سمجھ میں آئے سمجھ میں نہ آئے, اللہ کا حکم ہے نبی کا فرمان ہے ہم کو ہر حال میں کرنا ہے, چاہے سمجھ میں آتی ہو باتیں سمجھ میں نہ آتی ہوں, یہ احکام تعبدیہ ہیں اللہ نے حکم دیا ہے. بسا اوقات ہو سکتا ہے عقل کے خلاف ہو, اگر وہ حکم عقل کے بھی خلاف ہو لیکن نبی علیہ السلام کا فرمان ہے تو ہم کو ہر حال میں اس کو بجا لانا ہے. یہ نہیں کہنا ہے کہ یہ حدیث تو عقل پہ عقل کی کسوٹی پر پورا نہیں اترتی, عقل میں نہیں سماتی, ہماری عقلیں بہت مختصر ہیں بہت محدود ہیں, ہم اتنا سوچتے ہیں جتنا ہمارے پاس علم ہے, اس سے آگے کی حکمتیں ہم جان نہیں سکتے معلوم نہیں کر سکتے. اسی لیے حکمتوں کے بارے میں سوال نہیں کرنا چاہیے, پوچھنا نہیں چاہیے. حدیث آ گئی اور صحیح سند کے ساتھ ثابت ہو گئی, مسلمان کا شیوا ہے کہ اس کو بجا لائے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے مسا کا حکم دیا کہ کوئی انسان موزے پہنتا ہے موزے استعمال کرتا ہے تو موزوں پر مسا کہاں کیا جاتا ہے, اوپر کے حصے پر یا نیچے کے حصے میں؟ عقل کا تقاضا تو یہ تھا کہ نیچے مسا کیا جائے, لیکن شریعت کہتی ہے کہ اگر وضو کرتا ہے موزے پہنے ہوئے ہیں تو اوپر مسا کرنا چاہیے نیچے نہیں. اسی لیے کہتے ہیں کہ شریعت کی بنیاد انسان کی عقل پہ نہیں, اس کی بنیاد اللہ کی وحی پر ہے. تو میرے محترم مسلمان دوستو, صحابہ نبی علیہ السلام جس کا حکم دیتے بجا لاتے. اور ایک اور بات کی طرف بھی میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں, بہت سارے مسلمانوں کے سامنے سنت کی باتیں آتی ہیں حدیثیں آتی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے قرآن کافی ہے. جو آدمی یہ کہے کہ ہمارے لیے قرآن کافی ہے حدیث کی حاجت نہیں حدیث کی ضرورت نہیں, تو میرے محترم مسلمان دوستو سمجھ لو کہ وہ کافر ہے, وہ مسلمان نہیں ہے. جو آدمی ایسا کہتا ہے
शेख बिन बाज रहिमहुल्लाह ने एक छोटा सा रिसाला लिखा, उसका नाम है वुजूबुल अमल बिसुन्नति रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कुफ्रु मन अनकारहा, कि नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल करना वाजिब है और जो उसका इनकार करे सुन्नत का वो क्या है, वो काफिर है, वो मुसलमान नहीं है। आपने देखा होगा बहुत सारे हदीस की तरफ अपनी निस्बत करने वाले, अहले हदीस कहने वाले बहुत सारे अफराद से मुलाकात हुई, मुलाकातों में निजी गुफ्तगू में जब बात करते हैं तो बहुत सारी अहादीस पर शकूक पैदा करते हैं, एतराज करते हैं कि ये हदीस हमारी अकल में नहीं आती। भाई आपकी अकल कितनी है, क्या आपने कब्र के उमूर का इहाता कर लिया है, आखिरत के उमूर का इहाता कर लिया है, ये गैबी चीजें हैं, सारी चीजों के इंसान के अकल इहाता नहीं कर सकती। इसीलिए जब अल्लाह का हुक्म आता है, नबी अलैहिस्सलाम का फरमान आता है तो मुसलमान का सेवा होता है इत्तबा करना, पैरवी करना। इमरान इब्ने हुसैन रजी अल्लाह तआला सहाबी जलीलुल कद्र सहाबी, एक सुबह इसी तरह का पेश किया गया, किसी ने पेश किया कहा कि इमरान अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीतें बहुत बयान की जाती हैं, हदीतें बयान न करो कुरान का दर्स दो। आपने देखा होगा आज भी बहुत सारे हलके कुरान के लगते हैं, अहादीस का कोई जिक्र नहीं होता है और लोगों से सवाल किया जाता है, पूछा जाता है कि भाई आपने कुरान से क्या समझा, इस आयत से क्या आपने समझा। मेरे दोस्तों अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने भी कुरान को सुन्नत के बगैर समझने की जरूरत नहीं करते थे, कि जाए कि हर अगरा गैरा आता जाए और आयतों को अपनी तरफ से समझता चला जाए। ये मनहज सहाबा के खिलाफ है। इमरान इब्ने हुसैन रजी अल्लाह तआला ने सिवाद में कहता है कि कुरान बयान करो, हदीसों का जिक्र ना करो। इमरान इब्ने हुसैन रजी अल्लाह तआला ने उस आदमी को अपने करीब बुलाया, अपने से करीब किया, उसके बाद पूछा, सवाल किया कि देखो अल्लाह ताला ने नमाज का हुक्म दिया है कुरान में कि नमाज पढ़ना है, लेकिन हर नमाज के रकातों की तादाद क्या तुम कुरान में पाते हो, कुरान में मौजूद है? अल्लाह ने जकात का हुक्म दिया लेकिन जकात कितनी अदा की जाए क्या इसका जिक्र कुरान में तुम्हें मिलेगा? बहुत सारी तफसीलात का उन्होंने जिक्र किया। उसके बाद कहा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इसीलिए मबूस किया, इसीलिए भेजा कि कुरान में जो मुजमल चीजें पाई जाती हैं उसकी तफसील और उसकी तशरी अमल और कौल के जरिए आप उम्मत के सामने वादे करें, और आपने उसको वादे कर दिया। इसीलिए इस किस्म का सवाल तुम मेरे सामने पेश ना करो, ऐसी बातें न कहो, मना कर लिया, रोक दिया। वो आदमी सारे जवाब सुनने के बाद कहता है अहयैतनी अहयाकल्लाह, अल्लाह तुम्हारा भला करे कि तुमने मुझे बेदार कर दिया, अल्लाह तुम्हें सलामती के साथ रखे। गफलत में था, नादानी में था, जिहालत में था, जलालत में था, तुमने मुझे बेदार कर दिया, सही रास्ते की तरफ तुमने मुझे रहनुमाई कर दी। आप गौर कीजिए, बहुत सारे मुसलमान हैं अहादीस पे एतराज करना उनका सेवा बन चुका है। मेरे दोस्तों अहादीस पर एतराज करने वाला मुसलमान नहीं हो सकता। अहादीस पे एतराज करना तो छोड़िए, बसाओकात हिकमत की जो बातें सवाल करता है, पूछता है, सहाबा उसको कहते थे कि क्या तुम खारिजी हो। एक औरत आई आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास, सवाल करती है, पूछती है, सवाल क्या करती है, सवाल पूछती है कि हाइदा औरत का मामला शरीयत में बड़ा अजीब है कि अल्लाह ताला ने जब मेहवारी के अय्याम में होती है, हालत हैज में होती है औरत, हालत हैज में अगर नमाजें फौत हो जाएं तो अल्लाह ने उसकी कजा का हुक्म नहीं दिया, लेकिन अगर माह रमजान के रोजे फौत हो जाएं, छूट जाएं, तो अल्लाह ताला ने उसकी कजा का हुक्म दिया। ये जो फर्क किया है इसकी हिकमत क्या है, ये तफरीक क्यों शरीयत में पाई जाती है? आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने ये सवाल सुना तो गुस्से में आ गए। उसके बाद कहती है अहरूरियतिन अंती, कि क्या तुम्हारा ताल्लुक खवारिज से है,
क्या तुम खारिजिया हो? क्योंकि इस किस्म का सवाल कोई मुसलमान सलफी अकीदे का शख्स नहीं कर सकता, इस किस्म का सवाल किसी खारिजी से ही मुतवक्का है। सिर्फ सवाल सुनकर उन्होंने डांट दिया और इतने सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, गौर कीजिए, सोचिए कि आज हमारा मुआशरा कहां जा रहा है, किस तरफ जा रहा है, कितनी अहमियत थी अहादीत की हमारे नजदीक, लेकिन आज वो अहमियत आहिस्ता आहिस्ता खत्म होती जा रही है। जरूरत इस बात की है, कुरान से जैसे हम इस्तदलाल करते हैं वैसे ही अहादीस से भी इस्तदलाल करेंगे। नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में सहाबा अमल करते थे, वफात के बाद भी अमल करते थे। उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा का मशहूर वाकया है, बहुत मशहूर, मन सल्ला थिंतै अशरत रकाअतन في يوم وليلة بنى الله له بهن بيتا في الجنة। कि जो आदमी दिन और रात में 12 रकात सुन्नतें अदा करता है, अल्लाह उनके बदले में जन्नत में उसके लिए घर बनाएगा, घर तामीर करेगा। उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा एक मरतबा इस हदीस को सुन लेती हैं, इत्तेबा देखिए सहाबा की जिंदगी में, एक मरतबा इस हदीस को सुन लिया तो उसके बाद कहती हैं, फरमाती हैं कि मैंने नबी अलैहिस्सलाम की जबान से सुनने के बाद कभी अपनी जिंदगी में 12 रकात सुन्नतों को तर्क नहीं किया, कभी नहीं छोड़ा। और यह सवाल नहीं किया उम्मुल मोमिनीन ने कि या रसूलुल्लाह ये फर्ज है कि सुन्नत है, वाजिब है, जरूरी है या जरूरी नहीं, यह सवाल नहीं किया। कहा कि मैंने सुन लिया, सुनने के बाद अपनी जिंदगी में 12 रकात सुन्नतों को कभी मैंने तर्क नहीं किया, नहीं छोड़ा। यह जज्बा है अमल करने का। अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया भी बहुत मारूफ है। फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा काम करते करते थक जाती, हाथों में छाले पड़ जाते। अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मशवरा दिया, कहा कि नबी अलैहिस्सलाम से अपने लिए खादिम मांग लो, एक गुलाम तलब कर लो, काम में आसानी हो जाएगी। नबी अलैहिस्सलाम के पास आती हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मौजूद नहीं थे, वापस चली जाती हैं। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा नबी के आने के बाद कहती हैं कि अभी फातिमा आई थी। नबी अलैहिस्सलाम फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर आते हैं, देखा कि दोनों सोने के लिए जा चुके थे। नबी अलैहिस्सलाम को देखकर उठना चाहा, नबी अलैहिस्सलाम ने मना कर दिया, ना उठो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आते हैं, दोनों के दरमियान बैठ जाते हैं। अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला उन्होंने फरमाया कि मैंने नबी के मुबारक कदम की ठंडक अपने सीने में महसूस की। उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फातिमा और अली रजी अल्लाह तआला नुमा से फरमाया, कहा कि तुमने खादिम मांगा था, क्या मैं तुमको खादिम से ज्यादा भली और अच्छी बात न बताऊं? दोनों ने आमादगी जाहिर की, रजामंदी का इजहार किया तो नबी अलैहिस्सलाम ने एक वजीफा बताया, एक इबादत बयान की, कहा कि जब तुम सोने के लिए बिस्तर पर आ जाते हो तो 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहू अकबर कहो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की यह सुन्नत उन्होंने सुन ली, हदीस मालूम हो गई। अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला जिंदगी भर अमल करते रहे, जिंदगी भर इस हदीस को। अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला उन्होंने जब अपने शागिर्द से बयान किया तो शागिर्द सवाल करते हैं, शागिर्द पूछते हैं कि अमीरुल मोमिनीन, क्या इस अमल को आपने सिफीन की रात में नहीं छोड़ा? सिफीन दिन भर जंग में दुश्मनों के साथ बरसरे पैकार है, मुकाबला हो रहा है, किताल हो रहा है, रात में थक कर बिस्तर पर आते हैं, मैदान जंग से वापस आ रहे हैं। शागिर्द सवाल करता है, पूछता है कि क्या सिफीन की रात भी आपने यह अमल जारी रखा? अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि हां, सिफीन की रात भी मैंने इस अमल को जारी रखा, सिफीन की रात भी मैंने इस अमल को तर्क नहीं किया। एक सुन्नत मालूम हो जाती, सहाबा अपनी जिंदगी में उस पर अमल किया करते थे, यह सहाबा का तरीका था। सिर्फ आपकी
जिंदगी के साथ मखसूस नहीं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के वफात के बाद भी, जैसे आपकी जिंदगी में अमल करते आपकी वफात के बाद भी। हकीम इब्न हिजाम रज़ी अल्लाहु ताला मशहूर सहाबी, नबी अलैहिस्सलाम से माल तलब करने के लिए, माल मांगने के लिए आए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा दे दिया। दोबारा आए, दोबारा तलब किया, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फिर दे दिया। उसके बाद आपने नसीहत की कि देखो मांगना अच्छी बात नहीं, सवाल करना बेहतर बात नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया, नसीहत की। नसीहत का असर यह था कि ये सहाबी उसी वक्त अहद कर लेते हैं कि या रसूलुल्लाह, आज के बाद मैं कभी किसी शख्स से सवाल नहीं करूंगा, जब तक जान है, जब तक रूह है, जब तक जिंदगी बाकी है, कभी अपनी जिंदगी में किसी से आज के बाद सवाल नहीं करूंगा, नहीं मांगूंगा, अपना हाथ नहीं फैलाऊंगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला बैतुल माल से उनका हक देने के लिए उनको तलब करते बुलाते कि हकीम आओ, अपना हक लेकर जाओ। हकीम ने कहा, फरमाया रज़ी अल्लाह तआला कि मैंने नबी अलैहिस्सलाम से अहद किया हुआ है कि आपके बाद किसी से कुछ नहीं लूंगा, मैं लेने के लिए तैयार नहीं हूं। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का इंतकाल हुआ, उमर फारूक रजी अल्लाह तआला खलीफा बने रह गए। वो बुलाते हैं, वो तलब करते हैं। हकीम इब्ने हिजाम रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि मैंने अपने नबी से अहद किया हुआ है कि नबी के कहने के बाद, नबी की नसीहत के बाद कभी भी किसी से कुछ नहीं लूंगा, मैं आज भी अपने अहद पर बाकी हूं। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला सहाबा से फरमाते हैं, सहाबा से कहते हैं कि लोगों गवाह रहना, मैं हकीम को उनका हक देने के लिए बुला रहा हूं, लेकिन वो अपना हक लेने से इनकारी हैं, मना करते हैं। उमर रजी अल्लाह तआला ने क्यों कहा, कहीं कल कियामत के दिन हकीम उनसे उनके हक का मुतालबा ना कर ले। आप गौर कीजिए कि नबी अलैहिस्सलाम कभी कोई बात सहाबा से कह देते तो सहाबा कैसे उसकी इत्तबा किया करते थे। एक आखिरी बात, आखिरी नुक्ता, उसकी तरफ इशारा करके मैं अपनी बात को समेटने की कोशिश करूंगा। बहुत सारे मुसलमान हैं, दीन किसका नाम है, किताब और सुन्नत का नाम है, किताब और सुन्नत को फहमे सलफ के मुताबिक समझने का नाम है। सहाबा ने कभी किसी और सहाबी की तकलीद नहीं की, किसी और सहाबी की बात को सुन्नत के मुकाबले में, सुन्नत के खिलाफ हुज्जत नहीं माना, दलील नहीं माना। अब जानते हैं अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला और मुआविया रजी अल्लाह तआला दोनों के दरमियान कुछ इख्तलाफात थे। इन इख्तलाफात में अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला के साथ थे, उनका साथ दे रहे थे। तो एक मरतबा किसी सहाबी ने सवाल कर लिया, पूछ लिया इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा से, फरमाया अंत अला मिल्लति अली, क्या तुम अली के मजहब पर हो, क्या अली की पैरवी करने वाले हो, अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह तआला नु के मुत्तबे हो। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा ने फरमाया, कहा कि न मैं अली रजी अल्लाह तआला नु की इत्तबा करने वाला हूं, ना अबू बकर की इत्तबा करने वाला हूं, ना उमर की इत्तबा करने वाला हूं, मैं तो नबी अलैहिस्सलाम की इत्तबा करने वाला हूं, आपके मजहब पर हूं, आपकी इत्तबा करने वाला हूं। आप अंदाजा लगाएं इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा को यह भी गवारा नहीं हुआ कोई उनसे कहे कि वो उमर रजी अल्लाह तआला नु के मुकल्लिद हैं, अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह तआला नु के मुकल्लिद हैं, ये फला के मुकल्लिद हैं। वो तो सिर्फ ये कहना चाहते थे कि मैं किसी का मुकल्लिद नहीं, मैं तो नबी का मुत्तबे हूं। और अल्लाह ने इसी का हुक्म दिया, इत्तबिउ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, इत्तबा उसकी करो
जो तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर नाजिल किया गया है। और नाजिल क्या हुआ है? अल्लाह की किताब है, नबी की सुन्नत है। अल्लाह की किताब, नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत नाजिल की गई है, कोई और चीज नाजिल नहीं हुई है, कोई और चीज नहीं उतरी है। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, अगर तकलीद करना होता, जायज होती, तो सहाबा अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला नुमा की तकलीद करते, उमर रज़ियल्लाहु ताला नु की तकलीद करते, खुलफाए राशिदीन की तकलीद करते। जब उनकी तकलीद सहाबा ने नहीं किया, तो किसी और की तकलीद कैसे जायज हो सकती है? तकलीद का मतलब यह है कि इंसान अंधा बन जाए। तकलीद का मतलब क्या है कि कुरान की या हदीस आती है, वो कहता है कि नहीं, मैं अपने इमाम की इत्तबा करने वाला हूं, इमाम की बात मानने वाला हूं। और कहते हैं कि क्या कुरान को तुम इमाम से ज्यादा समझते हो? इमाम से ज्यादा कुरान को समझते हो? मेरे दोस्तों जरा बताओ, कुरान को समझने वाले, हदीस को ज्यादा समझने वाले अबू बकर थे या इब्ने अब्बास थे? ज्यादा समझने वाले उमर थे या इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा थे? एक मसला आया इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा के पास। मसला क्या था? हज्जे तमत्तो का। अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला नुमा उससे मना करते, उसकी हिकमतें थी अपनी मना करने की, मना करते। लेकिन नबी की सुन्नत यह है कि सबसे अफजल हज हज्जे तमत्तो है। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा लोगों को इस पर उबारा करते, तो एक शख्स ने कहा कि अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला नुमा तो इससे मना करते थे, इससे रोकते थे। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा ने फरमाया, कहा कि मैं तुम्हें नबी की सुन्नत सुना रहा हूं, नबी का फरमान तुम्हारे सामने रख रहा हूं, और तुम कहते हो कि अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला नुमा इससे मना करते, इससे रोकते। मुझे डर है कि कहीं आसमान से अल्लाह ताला पत्थरों की बारिश ना नाज़िल कर दे, पत्थरों की बारिश ना उतार दे। आज जितनी मुश्किलात हैं, जितने मसाइब हैं, उसका सबसे बड़ा सबब इत्तेबाए सुन्नत से मुंह मोड़ना है, इत्तेबाए सुन्नत को तर्क करना है। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, गौर कीजिए सहाबा की जिंदगी पर, गौर कीजिए खुलफाए राशिदीन की जिंदगी पर, कि जब कभी नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत आ जाती, खुलफा सहाबा सबसे पहले उसके इत्तबा करने वाले। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला नबी अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद जैसे उसामा को अल्लाह के नबी ने अपनी जिंदगी में रवाना किया था, अपनी जिंदगी में रवाना किया था। अभी यह लश्कर मदीने के बाहर पहुंचा था, रवाना नहीं हुआ था कि नबी अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, रुक गया। कई सहाबा ने मशवरा दिया कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद जकात का इनकार करने वाले पैदा हुए हैं, बहुत से लोग मुर्तद हो गए। इन हालात में इस लश्कर को रवाना करना मुनासिब नहीं, मुनासिब बात नहीं। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु तक ये बात पहुंचाने के लिए उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को सहाबा ने भेजा कि आप जाएं और अबू बकर से इस सिलसिले में बात करें। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु जवाब देते हैं, कहते हैं कि उमर तुम्हें हो क्या गया है? जाहिलियत में तो बहुत बहादुर थे, इस्लाम लाने के बाद क्या तुम बुज़दिले का मुजाहरा कर रहे? अल्लाह की कसम है, मदीने में सारे लोगों का इंतकाल हो जाए, मदीने से मैं खत्म हो जाऊं और मेरी लाश को परिंदे नोच कर खाने लगे, तब भी उस लश्कर को नहीं रोकूंगा जिस लश्कर को नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी में रवाना किया, जिस लश्कर को आपने भेजा है, उस लश्कर को रोकने की जुरात मैं नहीं कर सकता, मैं रोक नहीं सकता। आप तसव्वुर कीजिए कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अल्लाह तआला ने सबसे अफजल करार दिया अंबिया के बाद। क्यों? इसलिए कि सबसे बड़े मुत्तबे सुन्नत, जो आदमी सुन्नत का जितना ज्यादा इत्तबा करने वाला होगा, उतना ही ज्यादा उसका इस्लाम में मकाम है, इस्लाम में मर्तबा है। बहुत सारी मिसालें हैं मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, सहाबा अपनी जिंदगी में कैसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतों की इत्तबा किया करते थे। और ये बात भी याद रख लें, सुन्नत से मुंह मोड़ने वाला, सुन्नत से इनहराफ करने वाला, सुन्नत पे नकीर करने वाला, सुन्नत
में एतराज पैदा करने वाला वो कभी सच्चा मुसलमान नहीं हो सकता। और खौफ है, डर है कि कहीं अल्लाह का अजाब उस पर नासिल ना हो जाए। फल यहदरी लदीना युखालिफून अन अम्री अन तुसीबहुम फितनतुन अव युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। जो आपकी सुन्नत की मुखालफत करते हैं उनको डरना चाहिए कि कहीं फितने में या अल्लाह के अजाब में मुबतला ना हो जाए। इमाम मालिक इब्ने अनस रज़ियल्लाहु रहिमहुल्लाह के पास एक आदमी आया, एहराम के बारे में सवाल करने लगा। पूछा कि मैं मदीने से एहराम बांधकर उमरा करना चाहता हूं, एहराम कहां से बांधूं? कहा अल्लाह के बंदे ज़ुल्हुलैफा से एहराम बांधो। कहा कि मैं मस्जिद से एहराम बांधना चाहता हूं, मस्जिद नबवी से। इमाम मालिक रहिमहुल्लाह कहते हैं ला तफ़अल, ऐसा ना करो। वह आदमी कहता है फर्क क्या पड़ेगा, चंद मील का तो फासला है, चंद मील का फासला है मस्जिद नबवी और ज़ुल्हुलैफा में, चाहे ज़ुल्हुलैफा से बांधो मस्जिद नबवी से बांधो फर्क क्या पड़ेगा। इमाम मालिक रहिमहुल्लाह कहते हैं, जवाब देते हैं अखाफ अलैकल फितना, मुझे डर है कि कहीं तुम फितने में मुब्तला ना किए जाओ, डर है मुझे। उसके बाद इस आयत की तिलावत करते हैं, डरना चाहिए उन लोगों को जो नबी के हुक्म की मुखालफत करते हैं कहीं किसी फितने का शिकार ना हो जाए और कहीं अल्लाह ताला अपना दर्दनाक अजाब उन पर नाजिल ना फरमा दे। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, किताब और सुन्नत एहतजाज में एक सा है। जैसे अल्लाह की किताब से हम दलील पकड़ते हैं, वैसे ही अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत से दलील पकड़ेंगे। किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल में दलील की हैसियत से कोई फर्क नहीं पाया जाता, कोई फर्क नहीं। और यही सहाबा का मनहज था, यही सहाबा का तरीका था। अगर आज दुनिया और आखिरत में हमको कामयाब होना है तो सहाबा का मनहज अपनाना होगा। रब करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को किताब और सुन्नत की कमा हक़ो पैरवी करने की तौफीक अता फरमाए। जब तक जिंदा रखे ईमान और इस्लाम पर जिंदा रखे, मौत दे तो अल्लाह तौहीद और ईमान पर मौत अता फरमाए, जहन्नम के अजाब से बचाए, जन्नत में जगह अता फरमाए। आमीन वा आखिरु दुआ।